आज आपको दिखा रहे हैं हेलीकॉप्टर। ये देख रहे हेलीकॉप्टर, मम्मी से बातचीत करने के लिए गया है। बोल रहा व्हाट आर यू डूइंग मॉम। मॉम बोला कुछ नहीं। खेलो जाकर छुप गया है पीछे, लग रहे हैं। ये देखिए यहीं पर बिना 1857 का बनाया हुआ है ये बिल्डिंग। इसी में बिराना फिल्म का शूटिंग हुआ था। और देखिए आपको एक हेलीकॉप्टर और दिखा रहे हैं, ये देखिए। एक हेलीकॉप्टर इधर है और एक हेलीकॉप्टर वहाँ। देखिए मजा है, घास चढ़ी और इंजॉय करी। ये देखिए सरकारी स्कूल में गाय को बांध कर रखा है, भैंस को बांध कर रखा है। ये लोग क्या क्या कर ये देखिए अब एक नया चीज देखिएगा। ये तो आविष्कार नहीं हुआ, देखिए ये आविष्कार बिहार में होता है।
10 किलोमीटर